हेलो फ्रेंड्स, आज हम एक मोबाइल को रिपेयर करने वाले हैं जिसका स्पीकर जो है तो आवाज़ नहीं आती है बात करते समय और आवाज़ भी नहीं जाती है। तो ये इसमें प्रॉब्लम क्या कर रहा है, तो चलिए सबसे पहले हम इसको खोलते हैं। तो जब से इसको खोल रहे हैं तब से आप चैनल को सब्सक्राइब कर दो और बेल आइकन दबाना मत भूलिएगा, ठीक है फ्रेंड। तो इतना कर दीजिए, वीडियो पसंद आए तो लाइक कर दीजिए, ठीक है फ्रेंड। तो यहाँ पे देख सकते हो कि हमने मोबाइल को खोल लिया है। तो आपको मोबाइल को खोलना पड़ेगा सबसे पहले। तो आप मोबाइल को खोल लीजिए और यहाँ पे देख सकते हैं कि इसके माइक को जब हम हटाएंगे, तो यहाँ पे जो माइक को इसको हम हटाते हैं तो यहाँ पे देख सकते हैं दोस्तों कि उन लोगों ने फेविकॉल डाला था, ठीक है। जो फेविक्विक आता है वो फास्ट चिपकाने वाला, वही इसमें डाल दिए थे। तो देख सकते हो कितना लग गया है, इसीलिए माइक हमारा अच्छे से वर्क नहीं कर रहा है। तो आप ये ध्यान रखें कि अगर आपके घर में मोबाइल है तो आप उसमें फेविक्विक ना डालें, और अगर कोई डालता है तो उसको मना कर दें, क्योंकि ये मेरे पास रिपेयर होने के लिए आई है। तो मैं इसको तो कर दूंगा, पर आपको मैं बता देता हूँ कि इसमें फेविक्विक ना डालें, ठीक है। मोबाइल आपकी शॉर्ट हो जाती है। तो यहाँ पे देख सकते हो कि मैं इसको निकाल लूँगा। तो आपको माइक को अच्छे से निकाल लेना है, आपको सर्किट नहीं फाड़ना है। आपको अच्छे से सोल्डिंग कहिया को रख के और उसके अच्छे से सोल्डिंग को हटाना है, ठीक है। तो चलिए अभी हम इसको साफ़ करते हैं। तो इसको हम साफ़ करेंगे, तो इसको जो इसमें फेविकॉल लगा है तो बिना उसको साफ़ करे आप उसको नहीं निकाल सकते हैं, ठीक है फ्रेंड। तो आप उसको साफ़ करेंगे, ठीक है। और उसको साफ़ करने के लिए आपको अच्छे से किसी लोहे की चीज़ से आपको रफ़ करना है उसको, ठीक है। तो उसको आप रफ़ कर देंगे तो वो अच्छे से जो है तो छूट जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे देख सकते हैं कि पुराना वाला माइक है, तो इसको हमने हटा दिया है। तो इसमें कितना फेविकॉल लगा, ये वर्क करेगा दोस्तों। अगर इसकी फेविक्विक हटा दी जाए, अच्छे से साफ़ कर दी जाए, तो ये वर्क करेगा। तो आपके पास नहीं है तो कर सकते हैं, मेरे पास है तो मैं इसको लगा देता हूँ। तो यहाँ पे देख सकते हो दोस्तों मेरे पास एक माइक्रोफोन है, तो मैं इसको लगा दूंगा, ठीक है। तो चलिए मैं इसको लगा देता हूँ। तो इसको हम क्या करेंगे कि जो इसमें ये जो हमारी सर्किट है, तो यहाँ पे देख सकते हो कि मैंने लोहबान डाल के और इसके सर्किट को साफ़ किया। तो ये देखिए दोस्तों कितने अच्छे से साफ़ हो गई है, ठीक है। तो यहाँ पे देख सकते हो कि अच्छे से साफ़ हो गई है और इसकी जो प्रिंट भी वो अच्छे से दिखाई देने लगी है, ठीक है। तो इसको हम अच्छे से साफ़ कर लेंगे और इसको इतना अच्छे से साफ़ करना है दोस्तों कि आपका कहीं भी शॉर्ट ना रह जाए, क्योंकि जब ये फेविक्विक पड़ता है तो वो अंदर तक जाके वो पूरा शॉर्ट कर देता है, ठीक है। तो चलिए हम इसमें लोहबान लगाते हैं और लोहबान लगा के हम अपने माइक्रोफोन को उसमें ऐड कर देते हैं। तो उसको लगाएंगे। आपको ध्यान ये भी रखना है दोस्तों कि जो माइक्रोफोन का वायर आप लगाते समय आपका माइक्रोफोन का वायर जो है तो आपस में सर्किट शॉर्ट ना हो जाए लगाते वक्त, इतना ध्यान आपको रखना है, ठीक है। तो आपको किसी छोटी सी चीज़ जैसे चिमटी हो गई, कुछ भी हो गया, आपके पास होनी ज़रूरी है अगर आप मोबाइल को रिपेयर करते हैं तो, ठीक है। तो चलिए हम इसको लगाते हैं। तो यहाँ पे मैं इसको लगा देता हूँ, फिर मैं आपको दिखाता हूँ, ठीक है। तो इसको आपको बेहतरीन एकदम साफ माइंड से इसको लगाना है, ठीक है। तो इसको मैं ऐड कर देता हूँ। तो यहाँ पे हमने ऐड कर दिया है। तो इसको भी हम चिपका लेंगे, दूसरा वायर भी। इसमें एक साथ वायर चिपकता है दोस्तों, पर इसका नहीं चिपका क्योंकि फेविक्विक लगा था इसीलिए, ठीक है। अब ये देख सकते हो कि ये अच्छे से चिपक चुका है। आपको मैं दिखा देता हूँ, यहाँ पर ये देख सकते हो। तो यहाँ पे ये चिपक चुका है अच्छे से और कहीं भी शॉर्ट भी नहीं हुआ है। तो जैसे ये अपने बॉडी में लगा था तो उसी तरह से हम इसको मोड़ देंगे, ठीक है। तो उसको जब उसमें से मोड़ देंगे तभी तो बैठेगा ना, नहीं तो बैठेगा ही नहीं। तो इसको हम अच्छे से मोड़ देते हैं, ठीक है। तो इसको हम मोड़ दे रहा हूँ। तो यहाँ पे देख सकते हो कि मैं इसको अच्छे से मोड़ देता हूँ, ठीक है। तो इसको अच्छे से आपको एकदम बेहतरीन तरीके से मोड़ना है और आपको कहीं भी दिक्कत नहीं लेनी है, ठीक है। आपकी कोई क्वेश्चन हो तो आप मुझसे पूछ सकते हैं। आपको अपने मोबाइल को ख़राब नहीं करना है, आप इसको अच्छे से रिपेयर करें और मम्मी डैडी की डांट ना खाएं। तो इसका मैं कैप लगा देता हूँ।
तो यहाँ पे मैंने इसका कैप लगा दिया है। तब ये मेरे पास जो पुराना वाला था उसको मैंने आपको दिखाया, तो मैंने उसको निकाल दिया। तो यहाँ पे देख सकते हो दोस्तों कि इसके स्पीकर में भी बाहर आवाज़ नहीं आ रही थी, ठीक है। बात करते वक्त जब वहाँ से बोलते थे तो आवाज़ नहीं आ रही थी और आवाज़ स्पीकर की फुल थी। तो चलिए हम इसको रिपेयर करते हैं। तो स्पीकर को आप नहीं बदलिए, आपका स्पीकर ख़राब नहीं होता है, ठीक है। आपको बकचोद बनाने के लिए, आपसे पैसे लेने के लिए कह देते हैं स्पीकर ख़राब है, पर आप इस वीडियो के देखने के बाद आप कभी भी दुकानदारों के झांसे में नहीं आएंगे, ठीक है फ्रेंड। तो इसमें स्पीकर ख़राब नहीं है, जब आपका स्पीकर सर्किट देना बंद कर देता है तभी ख़राब होता है। यहाँ पे देख सकते हो कितना सारा मलबा जम गया है, ठीक है। इसी मलबे के चलते जो है तो हमारी आवाज़ नहीं आ रही थी। तो चलिए हम इसको साफ़ करते हैं। तो इसको हम चलिए साफ़ कर देता हूँ। तो इसको साफ़ करने के लिए आपको ऐसे चिमटी से या किसी, तो मैं आपको एक और तरीका बता देता हूँ। अगर आप इसे नहीं साफ़ कर पाते, स्पट नहीं होते हैं, तो आपको चाहिए एक चुम्बक, ठीक है। जो हमारा चुम्बक होता है स्पीकर, उसको चाहिए और उसको लेके हम ऐसे खींच देंगे। तो यहाँ पे देख सकते हो कि हमारे चुम्बक में काफ़ी सारे कचड़े इकट्ठे हो गए हैं, ठीक है। तो वो खींच लेता है चुम्बक हमारे कचड़े को, ठीक है। तो यहाँ पे मैं आपको दिखा देता हूँ अच्छे से कि ये बिल्कुल खींच लेता है। अगल बगल से अगर खींच लिया, बीच में है तो फिर आप साफ़ कर सकते हो, ये अच्छे से वर्क करेगा, ठीक है। तो यहाँ पे देख सकते हो कि कितना फ़र्क पड़ा और मेरा केवल धूल धूल ही बची है, ठीक है। इसने लोहे वाली चीज़ों को सभी को वापस खींच लिया है, ठीक है। ये आपको ध्यान रखना है। अब चलिए हम इसको एक ब्रश लेंगे, अच्छे से एक हम ब्रश लेंगे और ब्रश से इसको हम रफ़ करके इसे साफ़ कर देंगे, ठीक है। अब इसमें धूल धूल बची थी तो हम इसको अच्छे से साफ़ कर देंगे। इसका लोहे वाली चीज़ सारी खींच लिया है हमारा चुम्बक ने, ठीक है। तो ये आपका हो गया माइक्रोफोन स्पीकर साफ़, ठीक है। तो आपका जो बात करने वाला स्पीकर था वो साफ़ हो गया है। तो अब बताइए, आप दुकान पे ले जाएंगे, ऐसे अपना पैसा बर्बाद करने नहीं ले जाएंगे। आप घर पे मोबाइल को खोल के अच्छे से उसको, ऐसे स्पीकर है, माइक है, तो आप उसको सही कर सकते हैं। इसीलिए कहता हूँ मेरे चैनल पे सब्सक्राइब कर लो और उसका बेल आइकन दबाना मत भूलिएगा, ठीक है। उसके बगल में आता है, ठीक है। तो यहाँ पे देख सकते हो कि स्पीकर हमारा अच्छे से साफ़ हो गया है और ये कोई फेक वीडियो नहीं है दोस्तों, मैं आपके सामने पूरा का पूरा दिखा रहा हूँ लाइव। तो इसमें कोई दिक्कत आपको नहीं आएगी, ठीक है। और ये कोई फेक वीडियो नहीं है। अब मैं कट कर देता हूँ क्योंकि ये वीडियो ज़्यादा लंबी हो जाएगी, इसीलिए मैं कट कर देता हूँ। तो आप देखते रहिए। तो यहाँ पे देख सकते हो कि मेरा स्पीकर जो है तो अच्छे से साफ़ हो गया है, ठीक है। अब चलिए हम आगे का काम करते हैं। तो हमें चाहिए मल्टीमीटर। अगर आपके पास मल्टीमीटर नहीं है तो मैं स्पीकर चेक करने का एक तरीका और बता देता हूँ। आप बैटरी लीजिए, बैटरी में बल्ब लगा दीजिए डीसी वाली, जो हमारी एलईडी आती है, ठीक है। तो उससे आप चेक कर सकते हो। तो यहाँ पर देख सकते हो फ्रेंड्स कि मेरा स्पीकर जो है तो 100% वर्किंग में आ गया है, ठीक है। यहाँ पे देख सकते हो। तो आपने देखा कि मेरा जो स्पीकर था वो 100% वर्किंग में है। तो यहाँ पे देख सकते हो। और इस पर क्या है दोस्तों कि जो आपका ये स्पीकर है तो उसके ऊपर जो कैप लगा होता है उसको भी हमें लगाना होगा, ठीक है। तो उसके स्पीकर के कैप को भी हम लगाएंगे। तो चलिए हम इसको स्पीकर को कैप को भी अच्छे से साफ़ कर लेते हैं। और अच्छे से साफ़ कर लेने के बाद आपको क्या करना है कि जो आपका प्लेट है, ये प्लेट, ठीक है, ये प्लेट है, तो इस प्लेट में हमें वो लगाना, रुई लगानी है। यहाँ पे देख सकते हो कि रुई जो है तो रुई हम लगा देंगे तो आपके बाद कचरा स्पीकर पे नहीं जाएगा, जो आएगा रुई में अटक जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे हम रुई को लगा देते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे हम रुई को लगा रहे हैं और जो है तो इसको हम अच्छे से इसमें बैठा देंगे। हल्की सी रुई लगानी है दोस्तों, आपके होल पर जो है, होल के जरिए जो है तो कचरा अंदर चला जाता है। तो आपको रुई लगा देनी है, रुई लग जाएगी तो आपका स्पीकर ख़राब नहीं होगा, ठीक है। तो आई होप दोस्तों आपको समझ में आ रहा होगा। थोड़ा दोस्तों सॉरी, आपको थोड़ा आवाज़ में फ़र्क नज़र आ रहा होगा क्योंकि मेरी तबीयत अभी डिस्टर्ब है, इसीलिए मैं आपके लिए फिर भी काम कर रहा हूँ। तो प्लीज़ मुझे सपोर्ट कीजिए दोस्तों, और प्लीज़ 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 मुझे सपोर्ट कीजिए क्योंकि मेरी तबीयत ख़राब फिर भी मैं आपके लिए काम कर रहा हूँ। तो यहाँ पे देख सकते हो दोस्तों कि यहाँ पर स्पीकर पे जो हमने रुई लगाई है उसके कैप को हम अच्छे से बैठा देंगे। तो आप वीडियो में देखते रहिए, आपको अच्छे से समझ में आ जाएगा कि मैं क्या क्या कर रहा हूँ।
तो इसके रुई को हमें अच्छे से बैठा देना है, ठीक है। तो इसके रुई को भी हम अच्छे से बैठा के यहाँ पे हम लोहे को बैठा देंगे, ठीक है। तो यहाँ पे देख सकते हो फ्रेंड्स कि ये बैठ चुका है, ठीक है। और ये बैठने के बाद हम इसको क्या करेंगे कि अच्छे से इसको हम यहाँ पे देख सकते हो कि मैंने रुई को लगा दिया है। तो अच्छे से हमें इसको बैठा देना है सेफली। और हमें क्या करना होगा कि जो इसकी बॉडी है, ठीक है, तो इसकी बॉडी को हमें साफ़ कर लेना होगा। तो आप सबसे पहले स्पीकर को नीचे से हटाइए, नहीं तो पूर्ण से कचरा उसमें भर जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे देख सकते हो कि उसकी मैंने बॉडी को साफ़ कर दिया है चारों तरफ से, ठीक है। तो आपको उसको साफ़ कर लेना है। और साफ़ कर लेने के बाद मैं आपको एक तरीका बताता हूँ। जो ये थर्मोकोल आता है, ये आप आर पार वाला ये थर्मोकोल आता है, ये कपड़ों में लगा रहता है, ठीक है। तो आप उसको ऐसे कट करके जो ऊपर का पर्दा फट जाता है तो उसके ऊपर जो ऐसे रख के आप और लगा दीजिए, ठीक है। तो आप इसको लगा देंगे तो क्या होगा कि जो कचरा आएगा सबसे पहले आपके इसमें अटक जाएगा थर्मोकोल पे, फिर जाके आपके रुई में अटकेगा, उसके बाद स्पीकर पे जाएगा। तो आपका स्पीकर बिल्कुल सेफ रहेगा दोस्तों। इस वीडियो में आपको पूरी जानकारी दे दिया हूँ दोस्तों, ठीक है। आपको कहीं भी घबराने की ज़रूरत नहीं है और आप बिल्कुल आसानी से इसको ठीक कर सकते हो, ठीक है। तो चलिए हम स्पीकर को अब लगाते हैं। तो आपको ध्यान रखना है कि स्पीकर में जो इसकी पिन उठी रहती है वो आपको अंदर की तरफ करना है, उठी वाली पिन आपको अंदर की तरफ करना है, ठीक है। बाहर की तरफ नहीं करना है, उल्टा नहीं लगाना है, ठीक है। अगर आप पहली बार इसको करें तो आपको ध्यान रखना है कि उल्टा नहीं लगाना है। तो चलिए हम इसको लगाते हैं। तो अच्छे से आपको इसकी पीसीबी को भी साफ़ कर लेना है। इसमें ज़्यादा कचरा नहीं लगाना है दोस्तों, हल्का फुल्का धूल है, आपको उसको साफ़ कर देना है, ठीक है। तो आप किसको ऐसे नहीं बैठा सकते हैं। तो मैं आपको एक तरीका और बताता हूँ। अगर आप एक्सपर्ट नहीं है तो आप इसको ऐसे नहीं बैठा पाएंगे। तो चलिए मैं एक तरीका आपको बताता हूँ, ठीक है। तो एक तरीका मैं बता देता हूँ आपको। इस तरीके में क्या है कि जो आप प्लेट है वो उसको आप बाहर निकाल लीजिए, ठीक है। आप उसको बाहर निकाल लीजिए। बाहर निकाल लेने के बाद यहाँ पर देख सकते हो कि धूल जमी हुई है, तो जो पिन है उसकी भी धूल आप साफ़ कर दीजिए, ठीक है। तो इससे क्या होगा कि जो आपकी प्रॉब्लम कुछ और थी वो भी ठीक हो जाएगी धूल के चलते, ठीक है। तो आप धूल को हटा दीजिए अच्छे से। और इसको धूल को हटा देने के बाद आपको क्या करना है कि चारों तरफ से इसकी धूल को बढ़िया से अच्छे से एकदम क्लीन कर देनी है आपको। अगर आपके पास हवा देने वाली मशीन है, हीट करने वाली नहीं, हवा देने वाली, उसको उसे आप इससे साफ़ कर सकते हो, ठीक है। तो चलिए अब ये हो गया है, अब इसकी धूल सब साफ़ हो गई है। तो चलिए अब हम इसको लगाते हैं अच्छे से, ठीक है। तो इसको क्या करेंगे कि जो इसकी प्लेट है, ठीक है, ऊपर वाली प्लेट है, उस पर हम इसको ऐसे रख देंगे। तो चलिए मैं थोड़ा जूम आउट कर देता हूँ क्योंकि आपको दिखाई दे, ठीक है। तो यहाँ पे जो है तो मैं इसको रख के और इसको बाहर रख देता हूँ अच्छे से। तो अच्छे से रखने के लिए आपको इसको ऐसे आराम से इसको रख के आपको डिस्प्ले में हाथ नहीं लगाना है, नहीं तो ख़राब हो जाएगा। तो आपको इसको अच्छे से इसे बैठा देना है, ठीक है। तो अब इसमें आपको प्रॉब्लम कहाँ आएगी, जब आप शुरू में बैठाएंगे तो आपको प्रॉब्लम कहाँ आएगी, यहाँ पर स्पीकर की तरफ, ठीक है। तो जो आपकी स्पीकर की तरफ प्रॉब्लम आएगी मैं उस प्रॉब्लम को आपको दिखा देता हूँ। तो थोड़ा मैं जूम आउट कर देता हूँ फिर दिखाता हूँ आपको। तो यहाँ पे देख सकते हो कि ये रही पिन, आपकी जो पिन है स्पीकर की वो ऊपर चढ़ जाती है, इसीलिए आपका नहीं बैठ पाता है, ठीक है। तो आपको ध्यान रख रहा है, अच्छे से बैठा रहा है। मैं आपको इस वीडियो में पूरा सिखा दे रहा हूँ दोस्तों, और पूरा अच्छे से समझा रहा हूँ, तो आपको समझ में भी आ रहा होगा। तो यहाँ पे मैं इसको बैठा देता हूँ। ये देखिए दोस्तों, अब बैठ जाएगा, सेफली बैठ जाएगा, क्योंकि जो उसकी पिन थी वो अटक रही थी, ठीक है। अब ये देखिए दोस्तों हमारा बैठ गया है अच्छे से पीसीबी। तो अब हमने देखा कि कैसे अच्छे वैसे बैठ गई है ना। तो ऐसे ही आपको बैठा लेना है, ठीक है। तो यहाँ पर जो है हमारी जो तो मोबाइल रिपेयर हो चुकी है। तो चलिए हम इसके स्पीकर को ऊपर वाले को भी हटा देते हैं और इसके नीचे वाले कवर को भी लगाएंगे, ठीक है। तो इसको हम अच्छे से सेफली बैठा देंगे और इसको हम अच्छे से यूँ देखिए यूँ हमें आपको अच्छे से बैठा देना है।
तो आपको ध्यान रखना है कि जिस पोजीशन में माइक था, ठीक है, तो उसी पोजीशन में आपको रखनी है। तो ये मोबाइल फूट चुकी थी, तो मैंने दोस्तों आपको पहले ही बताया था कि इसमें फेविकोल डाला गया है, इसीलिए ये ख़राब हुई है, ठीक है। और स्पीकर में धूल भर गई थी, ठीक है। तो इतना तो आपको मालूम होगा, मैंने आपको पूरी तरह दिखाया। तो चलिए हम इसको नट को भी टाइट कर देते हैं, ठीक है। तो चलिए मैं थोड़ा सा कट कर देता हूँ। तो यहाँ पे आपको अच्छे से नट को टाइट कर देना है, ठीक है। तब चलिए इसकी सिम को लगाते हैं। तो सिम को लगा देंगे हम, और चलिए अब इसको बैटरी को भी ऐड कर देते हैं। अब इसकी चेकिंग की बारी आती है, ठीक है दोस्तों। तो इसकी चेकिंग की बारी आएगी, तो चलिए हम इसको खोलते हैं। तो इसको खोलने के लिए आपको, चलिए मैं आपको इसकी साउंड भी चेक करवा दूँगा कि इसमें क्या है, ठीक है। तो इसकी जो साउंड है मैं इसको चेक करवाऊँगा। तो चलिए फ़ोन लगाता हूँ इस पर और आपको चेक करवा के दिखाता हूँ, ठीक है। तो चलिए मैं आपको चेक करवाता हूँ, ठीक है। तो यहाँ पर मैं इसको लगा देता हूँ, ठीक है। तो हेलो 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 हेलो। आपने देखा फ्रेंड्स कि कैसे काम कर रही है हमारी मोबाइल। और आपको मोबाइल की और बाहर की आवाज़ तो